आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में व्हाट्सएप नोटिफिकेशन का साउंड नहीं आ रहा है तो व्हाट्सएप नोटिफिकेशन का साउंड ऑन कैसे करें। तो यहाँ पे इसके लिए अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए, उसके बाद नीचे आइए, यहाँ पे आएगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करिए और नीचे आकर आएगा DND। अगर आपके फ़ोन में DND मोड ऑन है तो यहाँ से इसे बंद करिए। इसे बंद करने के बाद बैक आइए और सेटिंग में नीचे आकर आएगा यहाँ पे ऐप्स, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर मैनेज ऐप्स आएगा या फिर ऐप मैनेजर आएगा या फिर ऐप मैनेजमेंट आएगा। तो यहाँ पे इन तीनों में से किसी एक नाम से आपके फ़ोन में आ सकता है, जैसे कि हमारे फ़ोन में मैनेज ऐप्स आ रहा है। तो यहाँ पे इस पर क्लिक करिए, इसे ओपन करिए। अब इसे ओपन करने के बाद आपके फ़ोन के सारे ऐप यहाँ पे आ रहे हैं। तो यहाँ पे आने के बाद नीचे स्क्रॉल करिए और नीचे आकर यहाँ पे व्हाट्सएप आएगा कुछ इस तरीके से। तो ये देख सकते हैं आप, व्हाट्सएप आ रहा है। तो फिर उसके बाद यहाँ पे इस पर क्लिक करिए। अब इस पर क्लिक करने के बाद ऐसा पेज आएगा। उसके बाद नीचे आइए, यहाँ पे आएगा नोटिफिकेशन, तो नोटिफिकेशन पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर आएगा शो नोटिफिकेशन या फिर अलाउ नोटिफिकेशन। तो अगर आपका ये यहाँ से ऑन नहीं है तो यहाँ से इसे चालू करिए। इसे चालू करने के बाद ये जो नीचे ऑप्शन आ रहे हैं ये सारे ऑप्शन चालू करिए। यहीं पे आएगा अलाउ प्लेइंग साउंड, अगर आपका ये ऑन नहीं है तो इसे ऑन करिए। अलाउ वाइब्रेशन ऑन करिए। ये सारी सेटिंग्स यहाँ से अप्लाई करने के बाद, ये सारी सेटिंग्स ऑन करने के बाद यहाँ से बाहर आइए। उसके बाद अपने फ़ोन में व्हाट्सएप ओपन करिए। उसके बाद ऊपर ये जो 3 डॉट आ रहे हैं इस पर क्लिक करिए। उसके बाद नीचे सेटिंग्स आएगा, इस पर क्लिक करिए और यहाँ पे नीचे नोटिफिकेशंस आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर यहाँ पे आ रहे हैं ये 3 डॉट, तो इन 3 डॉट पे क्लिक करिए। उसके बाद आएगा रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग्स, तो इस पर क्लिक करिए। उसके बाद नीचे रीसेट आएगा, इस पर क्लिक करिए। ये करने से कोई आपका डेटा या फिर व्हाट्सएप में से कुछ डिलीट नहीं होगा। तो ये सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद अब चेक करिए, आपके फ़ोन में व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन का साउंड आ रहा है। तो यहाँ पे हम आपको दिखा देते हैं। तो जैसे कि एक मैसेज हम सेंड करेंगे तो यहाँ पे हम दिखा देते हैं, जैसे कि ये मैसेज हमने सेंड किया तो यहाँ पे हम आपको दिखा देते हैं। तो जैसे कि ये मैसेज आया और यहाँ पे अब साउंड आ रहा है। तो कुछ इस तरीके से नोटिफिकेशन साउंड को ऑन करें। वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।